हाउ टू फिक्स साउंड प्रॉब्लम इन जियो फोन। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में सीखो हिंदी में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपके जियो फोन में आवाज़ नहीं आ रही तो उसे कैसे ठीक करें। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको कुछ ट्रिक्स बताने वाला हूँ, 2-3 पॉइंट बताऊंगा, तो आप उसको ध्यान से सुनिएगा एंड देखिएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको ओपन कर लेना अपने फ़ोन की सेटिंग को। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम ओपन कर लेंगे मेन्यू को। मेन्यू में ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग वाला ऑप्शन देख लेना है, फिर आपको इसको ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इसको ओपन कर लेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स आपको पहले ये चेक कर लेना है कि आपके कौन से स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही है। तो आपके पास जो ये फ़ोन है तो इसमें आपके दो स्पीकर होते हैं। एक होता है हमारे पास ईयर स्पीकर जिसको हम बोलते हैं कान वाला स्पीकर, और दूसरा होता है रिंगर जिसको हम बोलते हैं गाने वाला स्पीकर। तो दोस्तों जिसमें से हमें रिंगटोन सुनाई देती है। ओके फ्रेंड्स, अगर आपके दोनों स्पीकर में से किसी में भी आवाज़ नहीं आ रहा तो आपको इसके लिए सबसे पहले आना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो इसमें आपको आ जाना है डिवाइस वाले ऑप्शन पे। इसके बाद आपको यहाँ पे डिवाइस इन्फॉर्मेशन का जो ऑप्शन दिख रहा है इसको आपको ओके करके ओपन कर लेना है, और फिर आपको यहाँ पर नीचे आना है इस तरीके से। यहाँ पे आपको मिलेगा सॉफ्टवेयर अपडेट का एक ऑप्शन, तो आपको इसको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करना फ्रेंड्स आपको यहाँ पे चेक कर लेना कि आपका फ़ोन जो है अपडेटेड है कि नहीं है। अगर आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट ना हो तो इसको आप अपडेट कर लीजिएगा फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो पहला ट्रिक तो ये हो गया। और दूसरा ट्रिक दोस्तों आपका ये है कि आपके फ़ोन का जो ऑन ऑफ का बटन है इसको आपको दबा के रखना है इस तरीके से। यहाँ पे आपको मिलेगा रीस्टार्ट का एक ऑप्शन, तो आपको यहाँ पर इसको रीस्टार्ट कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा फ़ोन रीस्टार्ट हो रहा है, तो एक बार इसको आप ये प्रोसेस भी यूज़ करके देख सकते हैं। तो हम इसको पहले एक बार रीस्टार्ट कर लेते हैं और फिर चेक कर लेंगे कि हमारे फ़ोन का स्पीकर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर दोस्तों आपका ये दोनों प्रोसेस वर्क नहीं करेगा तो आपको मैं एक लास्ट प्रोसेस बताऊंगा, बहुत ही बढ़िया है, जो कि वो बिल्कुल वर्क करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं वो भी आपको बता देता हूँ। पहले हम अपने फ़ोन को ऑन कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा फ़ोन यहाँ पे रीस्टार्ट हो गया है, दोबारा से बंद होकर चालू हो गया है। अब इसको आप एक बार चेक कर लीजिएगा फ्रेंड्स। अगर इस तरीके से आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो आपको जो लास्ट ट्रिक में आपको एक बार और बता देता हूँ। आपको आना है अपने फ़ोन के मेन्यू में आने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग वाले ऑप्शन को ओपन कर लेना है अगेन। फिर आपको यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो इसमें आपको साइड की मदद से यहाँ पे आपको आ जाना है दोस्तों डिवाइस वाले ऑप्शन पे फिर से। तो आपको डिवाइस इन्फॉर्मेशन वाले ऑप्शन को ओपन कर लेना है। जैसे फ्रेंड्स आप इसको ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर सबसे लास्ट में आना है रीसेट फ़ोन पे। तो आपको यहाँ से अपने फ़ोन को रीसेट कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन को रीसेट कर लीजिएगा। जैसे फ्रेंड्स आप अपने फ़ोन को रीसेट कर लेंगे तो आपका फ़ोन अगेन दोबारा से ऑन होगा कुछ ही देर में, तो यहाँ पे आपको थोड़ा वेट करना पड़ सकता है। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आपका जो ये प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। अगर दोस्तों आपका इस तरीके से ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आप अपने फ़ोन को किसी भी जियो स्टोर पे या किसी रिपेयरिंग शॉप पे दिखा सकते हैं। फिर आपके फ़ोन में रिंगर और स्पीकर जो है वो डैमेज हो गया है, इसलिए वो आपका वर्क नहीं कर रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ये ट्रिक आप यूज़ करके भी अपने फ़ोन को ठीक कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो चले प्लीज़ को लाइक कीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच।